तो हाय फ्रेंड्स, आज मैं एसी का एक स्विच कनेक्शन करूंगा। यहाँ पर जो पहला 1.5 टन का एसी था उसको कैंसिल करा के स्विच जो कनेक्शन उसका अभी 2.5 टन का बनाना है। तो उसके लिए मैं पहला वाला वायर था वो इसका था, इसका नाम क्या है, 4 mm का, जो 4 mm का जो केबल तार होता है वो था, वो कैंसिल करा के मैं अभी 6 mm का तार से 2.5 टन का एसी के लिए लेन निकालूंगा। यहाँ से ऊपर दे दूंगा एक। तो यहाँ पर से आप लोग देख लिए तो देखेगा आप लोगों को लाजम कुछ समझ आएगा, और मेरा वीडियो पूरा देखना, कुछ ना कुछ समझ आएगा। तो देखना, और अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना। तो अब मेरे जो वायर है वो ऊपर से निकाल लूँगा। येलो वाला जो कोई एक रख दूँगा। 3 वायर है, तीनों में से एक रख दूँगा, उसमें से एक ऊपर से वायर लगा के, ताकि नया वायर मैं इसी पेप से सॉकेट तक लेके आ सकूँ। वही देख पा रहे हैं आप लोग। तो यहाँ से मेरा वो येलो वाला जो ग्रीन वाला वायर रखा हुआ मैं, येलो वाला, येलो बोलते हैं अरे ये वाला। तो इस पर मैं अभी टेप लगा के, इलेक्ट्रिक जो टेप होता है वो लगा के इसमें कनेक्शन करके दे दूँगा। आप लोगों को दिख रहा होगा ये तीन येलो और ब्लैक और अर्थ का जो तार है 6 mm का। अर्थ का आप लोग 4 mm का भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अभी इसमें इलेक्ट्रिक टेप दे दूँगा, ताकि नीचे से खींचूँ तो आसानी से चला जाए, और थोड़ा सा इसमें तेल लगा दूँगा ताकि आसानी से नीचे चला जाए। तो मैं इसमें अच्छे तरीके से पहले टेप लगा दूँगा, फिर बाद में नीचे से खींचूँगा इसको अच्छे तरीके से। तेल लगा दूँगा मैं थोड़ा। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update from Tips Official. तो मेरा टेप लगाना अभी ख़त्म है। अभी नीचे से मैं इधर थोड़ा इसमें वायर में थोड़ा तेल दे दूंगा, ताकि खींचने से आसानी से चला जाए, क्योंकि इधर यहाँ पर पेप में थोड़ा बेंट है। तो मैं उस मेरे फ्रेंड को दे दूंगा, ताकि मैं स्क्रू ड्राइवर बाद में पकड़ूंगा तो तेल से पिछला हो जाएगा, मैं काम करने में थोड़ा सा मुश्किल होगा। तो मेरा फ्रेंड थोड़ा तेल लगा देगा, तो मैं वायर को अंदर डाल देगा बाद में। तो आप लोग पूरा वीडियो देखना।
चलिए, मेरा वायर कनेक्शन उधर मैं टंगिल का अंदर दे दिया। तो अभी मैं यहाँ पर इसको कनेक्शन करता है वो आप लोग देख लीजिए, जो अभी अभी मैंने नया डाला। ऊपर का टर्मिनल से मैंने खोला, तो मैं वहाँ पर ऊपर का टर्मिनल में दे दूँगा आउटपुट, और जो डीबी से आया वो तो नीचे में है, नीचे का टर्मिनल में पहले से। तो मैं आउटपुट से जो लेन खोला वही वो लगा देगा। येलो वाला फेस और वो अर्ध है न्यूट्रल। तो मैंने पहला न्यूट्रल लगा देता है यहाँ, ये न्यूट्रल का टर्मिनल और ये फेस का। और नीचे देख रहे हैं आप लोग, वो फिर मेन है, यहाँ पर देख पा रहे हैं आप लोग। तो अब मैं कनेक्शन कर देता हूँ इसका। पहला न्यूट्रल लगा रहा है, जहाँ से खोला था ऊपर का टर्मिनल से, बस वहाँ पर 20 एम्पियर का स्विच है ये एसी का। इसी से ही फिर लेट के लिए मैंने कनेक्शन दिया, एसी से ही पहला का। तो लेट के लिए पहला मैं एक दिया बनाया, उसका वीडियो है, आप लोग देख सकते हैं मेरे चैनल में। तो यहाँ पर मैं कनेक्शन इसका अभी कर रहा है। इसका कनेक्शन न्यूट्रल का जो फेस है वो ख़त्म हो गया, अभी फेस का कनेक्शन कर रहा हूँ मैं, और अर्ध बाकी रह गया। तो मेरा यहाँ पर अर्ध का कनेक्शन ख़त्म, तो कनेक्शन हो तो यहाँ पर मैं अर्थ का कनेक्शन कर देता हूँ, तो मेरा कनेक्शन हो जाएगा इसका। यहाँ पर इसमें वायर ज़्यादा हो गया, यानी इसमें से वायर थोड़ा जो अरबाब वाला थोड़ा कमती सारा करो, तो इसलिए मैंने थोड़ा कमती दिया वायर। तो इसलिए इसमें वायर का लोड ज़्यादा पड़ गया। तो इसमें ऐसे ही लेट के लिए दिया, इसमें से 3 पिन सॉकेट है एक नीचे, तो इसी में ऊपर से एक 20 एम्पियर का जो स्विच है वो है। तो इसके लिए मैंने अभी एसी के लिए जो 6 mm स्विच कनेक्शन हो गया, अभी मैं नट लगा दूंगा तो कंप्लीट।